لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد. نماز گزاران عزیز, خطبہ نمبر 41 کے ذیل میں کل ہم نے عرض کیا تھا مولا کائنات کے خطبے کے اس حصے کو جس میں آپ نے فرمایا کہ لوگوں کی اکثریت ایسی ہوا کرتی ہے کہ وہ مکاری کو چالاکی اور ہوشیاری سمجھتی ہے اور اہل جہالت اسے حسن تدبیر کا نام دیتے ہیں. حسن تدبیر ہم نے سادے الفاظ میں عرض کیا تھا کہ بیسٹ وے, بہترین راہ حل, اس طریقے کے الفاظ اس کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. تو لوگوں کی اکثریت کو دیکھ کر ایسے پتہ چلتا ہے کہ گویا زمانے بھر میں وفاداری ہے ہی نہیں, جبکہ انسان کا روز ازل سے یہ وعدہ ہے پروردگار سے. تو بہرحال خلاصے کے طور پر اگر میں بیان کروں تو داغ دہلوی نے ایک شعر میں کہا ہے اب تک کی گفتگو کا خلاصہ کہ اڑ گئی یوں وفا زمانے سے, اڑ گئی یوں وفا زمانے سے, کبھی گویا کسی میں تھی ہی نہیں. ایسا کبھی کبھی محسوس ہوتا ہے, جسے آدمی سب سے قریبی اپنا سمجھتا ہے کبھی کبھی وہی آدمی دھوکہ دے کے آگے نکل جاتا ہے. تو انسان کا ایک طریقے سے لوگوں کے اوپر سے بھروسہ ہی اٹھ جاتا ہے. بہرحال اگلے جملے میں مولا فرماتے ہیں کہ قد یر الحول کلہ وجہ الحیلت ودونہا مانع من امر اللہ ونہیہ. وہ انسان جو حالات کے الٹ پھیر کو دیکھ چکا ہو وہ بھی حیلے کے رخ کو جانتا ہے, لیکن امر و الہی کے امر و نہیہ الہی اس کا راستہ روک لیتے ہیں. یعنی جو لوگ مکاری کو ہوشیاری سمجھتے ہیں انہی کے ساتھ انہی کے درمیان کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مکاری سے اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں, فریب کاری سے اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں. اس کی وجہ مولا کیا بیان کر رہے ہیں, اس لیے کہ امر الہی اور نہی الہی, جسے ہم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے نام سے یاد کرتے ہیں, تو یہ فریضہ ہے جو انسان کو ان چیزوں سے روک لیتا ہے. اکثریت کیا ہے, مکاری کو ہوشیاری سمجھتی ہے, لیکن کچھ لوگ اس میں دونوں میں فرق پیدا کرتے ہیں اور اپنے کو مکاری سے بچاتے ہیں. تو بچانے کی وجہ کیا ہے, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے, احکام کی پابندی ہے. اس لیے کہ دینداری رکاوٹ بنتی ہے اور دین کی خلاف ورزی سے وہ ڈرتے ہیں, یا ہم کہیں تو وہ اپنے انجام سے ڈرتے ہیں, لہذا وہ غداری نہیں کرتے, مکاری نہیں کرتے. تو وہ جانتے ہیں کہ دنیا نے کسی کے ساتھ وفا نہیں کیا ہے, نا, چاہے امیر سے امیر ہو, غریب سے غریب ہو. امیر کو اس کی مالداری نے موت سے نہیں بچایا ہے, فقیر کو اس کی غربت نے اسے نہیں بچایا. تو یہ لوگ جانتے ہیں اپنے انجام کو, نتیجے کو جانتے ہیں, جس طریقے سے ابتدائے خطبہ میں مولا متقیان نے خود فرمایا تھا کہ جو اپنے انجام, اپنی بازگشت کا علم رکھتا ہے کبھی وہ غداری نہیں کر سکتا, تو لوگ بچ جاتے ہیں. تو کون سی چیز انسان کو مکاری سے بچاتی ہے, دھوکہ دہی سے, فریب کاری سے, فراڈ سے بچاتی ہے, وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے, جو اسلام کا یہ فریضہ ہے. اسی لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو اور اس کے بارے میں امام معصوم فرماتے ہیں کہ کل جسد من الرأس, یعنی
अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर अहकाम दीन के मुकाबले में वैसे ही है जैसे इंसान के जिस्म के मुकाबले में सर होता है ना। तो सर ही ना रहे तो फिर आदमी की एक तो उसका वजूद भी नहीं रहेगा और दूसरा इंसान की पहचान भी नहीं होगी। सिर्फ जिस्म को लेकर कोई नहीं पहचान सकता है ना, बल्कि चेहरा और सर की जरूरत है। तो अहकाम इलाही या फिर हम खुलासा अगर कहें तो इंसान उसी वक्त इंसान कामिल है या मुकम्मल इंसान है जिसके जिस्म के ऊपर जिसके बदन के ऊपर सर मौजूद हो है ना। तो वैसे ही उसी का दीन मुकम्मल है अहदीस की रोशनी में जिसके पास अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर होता है। ये छूट गया ये हट गया, हालांकि सबसे ज्यादा आज हल्के में इसी को लिया जाता है ना। कोई जल्दी से अम्र बिल मारूफ करने को तैयार नहीं होता, कोई नहीं अनिल मुनकर करने को तैयार नहीं होता। अक्सर को आप देखते हैं हमसे क्या मतलब, छोड़ भी उधर हम ना क्या होने का है ना। ये चीज जो है हमारे दीन को खोखला कर देती है। जानते हैं एक आदमी गलत नमाज पढ़ता है तो हमारे अंदर जुरात नहीं होती, हम ना क्या होने का है भाई, उसका आमाल उसके साथ होने देख लेता है, ये कहकर हम टाल देते हैं है ना। बहरहाल अगर बेहतरीन तरीका रवेश हमारे पास हो तो हम उसे मुतवज्जह करा सकते हैं है ना, उसे सही तालीम दे सकते हैं। तो दीन मुकम्मल होने के लिए शर्त क्या है कि अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर भी उसके अंदर होना चाहिए। और सबसे आखिरी जुमला कहिए कि मौलाए मुत्तकियान बयान करते हैं فَيَّدَعُهَا رَأْيَ عَيْنِ الْقُدْرَةِ عَلَيْهَا। बाज लोग मक्कारी का और धोखा देने का इख्तियार रखते हैं, उनके पास कुदरत होती है, चाहे तो वो आगे वाले को धोखा दे सकते हैं, चाहे तो आगे वाले को टोपी पहना सकते हैं, लेकिन फिर भी वो नहीं पहनाते। क्यों? दीन रुकावट बनता है। वाकई मानों में अगर उसके पास दीन है तो ये चीज उसे रोकती है, दीनदारी रोकती है। लिहाजा खुद मौलाए मुत्तकियान ने एक जंग के बाद लोगों के सामने खड़े होकर हाकिम शाम के बारे में कुछ अल्फाज कहे कि उसने चालाकी से काम लिया और इस तरीके से, तो मौलाए मुत्तकियान ने जवाब में फरमाया, नहजुल बलागा में ही मौजूद है, कि अगर दीन में अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर ना होता तो पूरे शाम और कूफा और हिजाज का नहीं बल्कि पूरी दुनिया का सबसे बड़ा जीरक और चालाक अली होता। यानी अगर दीन को छोड़कर धोखा ही देना होता, मकारी ही करना होता तो फिर क्या था है ना। तो इसके जरिए से मौलाए कायनात ने आगे वाले के किरदार को बयान किया है, जिसे तुम चालाक समझ रहे हो दर हकीकत वो चालाक नहीं है बल्कि मक्कार है। तो मौला फरमाते हैं कि बाज लोग इख्तियार रखते हुए भी दीन को मद्देनजर रखकर उसे तर्क कर देते हैं। वह यंतहिज़ु फुरसतहा मन लाज हरीजत लहू फिद्दीन। बाज लोग ऐसे होते हैं जो फुरसत से फायदा उठा लेते हैं, यानी क्या, मक्करी के रास्ते को इख्तियार कर लेते हैं है ना। जर्रा बराबर भी देखते हैं कि अपना फायदा है तो फिर वो दीन को भूल जाते हैं, अहकाम को भुला देते हैं। क्यों? इसलिए कि जाहिर उन्हें उनका फायदा नजर आ रहा होता है। तो बहरहाल इस खुतबे का ताल्लुक जाहिर सी बात है कि खुतबा नंबर 35 के हवाले से भी है कि ये खुतबा तकरीबन मुर्तबित है खुतबा नंबर 35 जो कि जंग सिफीन के मौके पर हकमियत के बाद मौलाए कायनात ने बयान किया था। यानी क्या, वहां पर भी कुछ लोगों ने कुरान को नैज़ों पर बुलंद करके मक्कारी किया था, कागज वाले कुरान को नैज़ों पर बुलंद कर दिया था, जिसको देखकर खुद मौलाए कायनात के लश्कर में मौजूद अफराद भी है ना, उन्होंने भी हथियार डाल दिया, उल्टा मौलाए कायनात को धमकी दी कि अगर आपने कुरान बुलंद करने वालों के साथ जंग की तो हम आपको भी कत्ल कर देंगे है ना।
यहाँ तक मौलाए कायनात को मुश्किलात का सामना करना पड़ा था। उसकी वजह क्या थी? मौलाए कायनात को दुश्मनों का डर नहीं था, बल्कि अपने ही लोगों के अंदर ये जो वसवसा पैदा हो गया, अपने ही लोगों के दरमियान बेवफाई पैदा हो गई, तो मौलाए कायनात को ख़तरा महसूस हुआ, हकमियत के मसले को मजबूरन और जबरन कबूल करना पड़ा। तो बहरहाल यहाँ पर भी एक शेर मैंने नोट किया है कि दुश्मनों की जफा का खौफ नहीं, दुश्मनों की जफा का खौफ नहीं, दोस्तों की वफा से डरते हैं, है ना। कहीं लोग अपने ही बेवफाई ना कर दें, यहाँ इंसान के लिए ज़्यादा ख़तरा होता है। बाहर के और ज़ाहरी दुश्मन के हरबों को इंसान जानता है तो उसके दिफा और उससे डिफेंस करने का असलहा भी उसके पास होता है, लेकिन अपने ही बदल जाएं, अपने ही धोखा दें, तब बहरहाल नुकसान होता है। तो मक्कारी और फरेबकारी से बचना नहायत ही लाजिम है। अगर हम इस पूरे खुतबे के खुलासे को देखें तो तीन उम्दा चीज़ें मौलाए मुत्तकियान ने बयान की है कि वफादारी, सच्चाई और मक्कारी से दूर रहना। वफादारी को अपनाए, सच्चाई को अपनाए, मक्कारी और फरेबकारी से दूर रहे तो वो इंसान कामयाब जिंदगी गुजार सकता है। खुदा की बारगाह में दुआ है कि खुदावंद आलम हम सबको मक्कारी और फरेब दही से दूर रहने की तौफीक अता फरमाए, सच्चाई और वफादारी के रास्ते को इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। वआखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآله